बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग लैपटॉप या कंप्यूटर चलाते हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इसके साथ नोटिफिकेशन घंटी को भी दबाएं और सेव कर दें। और जो लोग मोबाइल पर मेरी वीडियो देख रहे हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दें और ओके कर दें ताकि आपको रोज़ मेरी नई वीडियो देखने को मिले। जी तो नाजरीन, आज की इस नई वीडियो में बाजी परवीन आपकी खिदमत में हाजिर है और आज मैं आपको खांसी के बारे में बताऊंगी कि जिनकी खुशक खांसी किसी को होती है, किसी की रेशेदार बलगम वाली खांसी होती है और सांस लेना मुश्किल हो जाता है, बहुत ही प्रॉब्लम होती है बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को। इनको जो है खांसी इतनी शिद्दत अख्तियार कर जाती है कि सांस लेना मुश्किल होता है। किसी किसी को तो खांसी करते करते कै भी आ जाती है। बहुत सी अलामत हैं खांसी के, बहुत सी जो है तकलीफ़ें जो है खांसी के अंदर होती हैं बहुत ज़्यादा। तो आज इसका जो ख़ात्मा करने के लिए मैं आज आपको जो दवाई बताऊंगी वो बहुत अच्छी, बहुत बेस्ट रही। और अब सर्दी का मौसम आ रहा है क्योंकि इस सीज़न में भी बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी हो जाती है, तो ठंड की वजह से भी किसी को खांसी जो है बहुत शिद्दत अख्तियार कर जाती है। तो नाज़रीन, आपने खांसी के लिए क्या चीज़ें लेनी है? सबसे पहले आप देखें खसखस, आपने देखें खसखस साफ़ सुथरी धुली हुई खसखस लेनी है। और उसके बाद जो है आपने दूध जो है वो आपने तेज़ गर्म करना है। दूध अच्छी तरह इसका जो है उबाली जब इसकी आ जाए, उबाल आ जाए एक दफ़ा, तो उसके ऊपर मलाई आ जाती है। थोड़ी देर हम रखते हैं तो ऊपर से इसकी मलाई आ जाती है, तो वो मलाई को आप उतार लें। उसके बाद जो है आप इसको क्या करें, ये जो खसखस है इसको आपने अच्छी तरह जो है 1 चम्मच आपने इस तरह भरना है। 1 से 2 चम्मच, 1 से 2 चम्मच यानी कि 2 चम्मच आपने इतने सारे भरने हैं। और इसको अच्छी तरह जो आपने पीस लेना है। इसका अच्छी तरह जो है पीसना है। पीसने के बाद दूध में मिला लेना है। 1 गिलास दूध में, 1 गिलास दूध में नीम गर्म, जैसे इतना हो जाए, नीम गर्म नहीं होना चाहिए, इतना हो जाए जितना कि चाय इंसान पीता है, चुस्कियाँ लेके चाय की तरह गर्म, इस तरह का। ये जब 2 चम्मच आप इसमें ऐड करके मरीज़ को देंगे तो इस तरह पिए वो जैसे चाय पीते हैं। तो देखना नाज़रीन, इससे जो है आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। इतनी जल्द खांसी को फ़ौरन आराम आएगा कि आप सोच भी नहीं सकते कि इतने अच्छा इसका बेस्ट नुस्खा रहा। क्योंकि खांसी के अंदर डॉक्टर मना कर देते हैं कि दूध नहीं पिलाना, मगर दूध कैसे नहीं पिलाना मैं आज आपको ये बताऊंगी कि आपने खांसी का खात्मा किस तरह करना है। खसखस को पीस कर इसके अंदर चीनी मिलाकर और दूध को गरम गरम बच्चों को पिलाएं। कभी हो ही नहीं सकता कि उनको खांसी दोबारा आए या उनकी तबीयत ख़राब हो, क्योंकि खांसी जो है हमारे अंदर जो ताकतवर जरासीम होते हैं नाज़रीन, हमें मालूम नहीं है। जो मैं आज आपको बताऊंगी कि हमारे अंदर एक जरासीम ताकतवर होते हैं। जब हमारे बाहर के जरासीम कमज़ोर हमारे अंदर जब हमला करते हैं, अंदर आते हैं, तो हमारे ताकतवर जरासीमों को कमज़ोर कर देते हैं। इसी वजह से हमें ये खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, इन फ्लू, ये सब चीज़ें जो हैं हमें इस तरह हमें बीमार होते हैं जिसका हमें अंदाज़ा ही नहीं कि हम बीमार कैसे हो जाते हैं, हमें ये बीमारी कैसी आती है। तो ये वजह होती है कि हमारे जरासीम जो है कमज़ोर जब पड़ते हैं तो हमारे को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, ये सब चीज़ें हमारे पे हमला करती हैं बीमारी का। तो इन सबको जो है जरासीमों को मारने के लिए आज जो मैंने नुस्खा बताया ये बहुत अच्छा है। ये जरासीम को मारता है, ताकत देता है, मरीज़ को कमज़ोरी दूर करता है। और ये जब कमज़ोरी दूर होगी तो ऑटोमेटिक उनकी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम सब चीज़ें जो उनको लगी हैं ख़त्म हो जाएंगी। तो सर्दी का मौसम अब शुरू हो गया है, बहुत तेज़ सर्दी शुरू हो गई है। तो आप बच्चों को ठंड से भी बचाएं, बड़ों को, बूढ़ों को, सबको सर्दी से बचना चाहिए। मौसम के लिहाज से जो है आपने गर्म चीज़ें इस्तेमाल करें तरीके से, ताकि इतनी भी गर्म चीज़ें ना इस्तेमाल करें कि आपके दाने निकलने शुरू हो जाएं या आपको खारिश शुरू हो जाए या आपको और बहुत सी बीमारियां लग सकती हैं। इतनी गर्म चीज़ें ना खाएं। अगर खाते हैं तो दूध ज़रूर साथ में पिएं। दूध जो है उनको असरात उनके कम कर देता है। दूध आपको ताकत देगा और आपकी गर्माई जो बदन में हो गई है वो ख़त्म करता है। तो इसलिए आपने जो है ये दूध के साथ खसखस को पीस कर जब देंगे मरीज़ को तो उसको मरीज़ की खांसी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। आपने कम से कम रोज़ाना जो है 8 दिन तक आपने ये मरीज़ को यही इसी तरह दवाई बनाकर देनी है। सोते वक्त कोई ऊपर से जैसे वो खाना ना खाए, कोई चीज़ ना खाए, जैसे ही सोने लगे तो उस वक्त आपने ये मरीज़ को बनाकर दे देना है ताकि उसकी सारी रात सुकून से गुजरे, उसको खांसी ना आए। इसी तरह ही आपने 1 हफ्ते तक इसको मरीज़ को ये बनाकर देते रहना है। तो इंशाअल्लाह ताला जो है उसकी सारी जो खांसी है लगी उसको हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी।
तो नाज़रीन अपना बहुत सारा आपने ख्याल रखना है। ये मर्द औरत बच्चों को सबको आप दे सकते हैं। परहेज़ ये है कि खट्टी चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। जितने भी खांसी नज़ले के मरीज़ हैं ठंडी चीज़ों से, खट्टी चीज़ों से, इनसे ज़रा थोड़ा परहेज़ करें जब ये दवाई खिलाएं। तो ये बस थोड़ा सा परहेज़ है और ज़्यादा नहीं है। और दवाई का मैंने आपको बताया है कि वे दवाई आपने जो है रात को सोते वक्त ही देनी है। जब सो जाए बच्चा या बड़ा जो सोने लगे तो उस वक्त आपने गरम गरम ये बनाना है और बनाकर ये दे देना है। और इसको मैं पीसने का आपको बता दूं तरीका कि आपने किस तरह पीसना है। इसको पीसना इस तरह है कि आपने कोई आपके पास मट्टी की कुंडी, जिसमें मट्टी की कुंडी होती है, उसमें जो है बहुत अच्छा जो है ना ये पीसता है। और जब आप पीसेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे दूध इसमें से निकल रहा है। इसमें से इस तरह आप पीसेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालकर, तो ये ऐसा हो जाएगा जैसे दूध की तरह, मक्खन मलाई की तरह ये जो ना वाइट निकल आएगा पीसने के बाद। जब ये वाइट होगा तो आप समझें आपका ये दाना जो है बिल्कुल, ये जो दाना है उसे पिस गया है कुंडी में। तो पीसने के बाद फिर आप दूध में शामिल करके मरीज़ को दें, ताकि मरीज़ इसको आसानी से पी सकेगा। मज़ा भी आएगा और मज़ेदार ये एक जो है ड्रिंक बन जाएगा, दूध का ड्रिंक जैसे बहुत अच्छा, यानी कि शेक बनेगा कि मरीज़ जो खुशी खुशी इसको पी जाएगा। और इसको धोने का तरीका मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसको धोना कैसे है। इसको आप ऐसा करें, 1 गिलास पानी लें, उसके अंदर जो है आपने अगर 50 ग्राम लेकर आए हैं तो आपने एक बर्तन लेना है, उसके अंदर आपने इसको इकट्ठा धो के रख लें। बार बार आपको धोने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी, क्योंकि ये बार बार जो आप धोएंगे फिर आपको परेशानी हो जाएगी। आपने क्या करना है, इसको एक बर्तन में डालना है, 50 ग्राम लेकर इकट्ठा आएँ और इसको एक बर्तन में डालकर पानी डालें, उसको उंगलियों की मदद से मसलें। मसलने के बाद फिर इसके अंदर नीचे मट्टी बैठ जाएगी सारी। मट्टी जब बैठ जाए तो ऊपर से इसको निथार लें। निथारने के बाद आप इसको जो है सारी मट्टी जब निकल जाएगी, इतनी सारी मट्टी इसके अंदर होती है, बहुत ऐड होती है। इसी तरह ही आपने मरीज़ को नहीं देना, क्योंकि इसमें बहुत मट्टी होती है। मट्टी साफ़ करके फिर आपने मरीज़ को देना है। जब आप इसके धो लें, अच्छी तरह साफ़ कर लें, फिर एक मलमल का कपड़ा लें, उसके ऊपर आपने इसको सारे को डाल देना है। डालने के बाद इसका पानी सारा मलमल के कपड़े से नीचे निकल जाएगा। और ये धूप में आप सुखा सकते हैं, छाँव में भी सुखा सकते हैं। जब ये सूख जाए, इस तरह ड्राई हो जाए, फिर आप इसको सेव कर लें। इस तरह सेफ नहीं करना, गीला सेफ नहीं करना, ख़राब हो जाएगी। आपने इसको सुखाना है, अच्छी तरह सुखाने के बाद फिर आपने सेव करना है। तो ये था नाज़रीन धोने का तरीका मैंने आपको बताया, और इसको पीसने का तरीका बताया, और इसको खिलाने का तरीका बताया। इसी तरह ही अगर आप करेंगे तो मरीज़ जल्द अज जल्द सेहतयाब हो जाएगा। तो अपना बहुत सारा नाज़रीन ख्याल रखना है आपने। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो अगर आप मेरी वीडियो को लाइक करते रहेंगे तो इसी तरह ही आपको हर बीमारी का हल मेरी वीडियो में मिलेगा। तो नाज़रीन बाजी परवीन को इजाज़त दीजिएगा। इंशाल्लाह कल नई अच्छी वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगी। अल्लाह हाफिज़।